रविवार को फिर पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी हुई है। पेट्रोल के दाम 47 से 53 पैसे तक बढ़े हैं, तो डीजल के दाम भी 53 से 58 पैसे तक बढ़े हैं। मुंबई में तो इस महंगाई का सबसे ज्यादा असर देखने को मिल रहा है। यहां पेट्रोल की कीमत 113 रुपए 88 पैसे व डीजल की कीमत 98 रुपए 13 पैसे प्रति लीटर हो गया है। पिछले 6 दिनों में 5वीं बार पेट्रोल व डीजल के दाम बढ़े हैं। जाने देश के बड़े शहरों में कितनी है कीमत। मुंबई में पेट्रोल के दाम 113 रुपए 88 पैसे प्रति लीटर, जबकि डीजल 98 रुपए 13 पैसे। चेन्नई में पेट्रोल के दाम 104 रुपए 90 पैसे, जबकि डीजल 95 रुपए प्रति लीटर।